गाइज वेलकम टू माय चैनल। दिस इज़ माय चैनल जय मां शीतला देवी। कैसे हैं आप सब। आज बात होने वाली है कि अगर आपको आवाज़ आनी शुरू हो गई है तो कैसे पता चलेगा कि हमारी ही शक्ति हमें आवाज़ दे रही है या हमारे ऊपर कोई नेगेटिव क्रिया कर रखी है, कोई नेगेटिव एनर्जी हमसे कनेक्ट होकर आवाज़ दे रही है। उसके कुछ संकेत होते हैं, कैसे आप पता कर सकते हो। क्योंकि मुझे बहुत लोग काउंसलिंग सेशंस में बोलते हैं कि मैम हमें आवाज़ तो आती है लेकिन हम पता नहीं कर पाते हैं कि नेगेटिव एनर्जी की आवाज़ है या पॉजिटिव एनर्जी की आवाज़ है। तो यहाँ पर मैं कुछ आपको चीज़ें बताने वाली हूँ, कुछ संकेत, कुछ लक्षण आपको बताने वाली हूँ कि अगर कोई देवी देवता आपसे कनेक्ट हो रहे हैं उनकी आवाज़ कैसे आती है, कैसे आप समझोगे। और अगर कोई भूत प्रेत आपसे कनेक्ट हो रहा है उसकी आवाज़ आ रही तो आप कैसे समझोगे। पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अगर भूत प्रेत आपको कनेक्ट होंगे तो 12 से 3 के बीच में ज़्यादा कनेक्ट होंगे और वो आपको हमेशा ऐसे आवाज़ें लगाएंगे जैसे आपका कोई नाम बहुत ज़्यादा पुकार रहा है। आपको भ्रम जैसे स्थिति होगी, आवाज़ वैसे होती नहीं है उनकी, वो आपको आवाज़ नहीं लगा सकते हैं। अगर कोई बहुत भयानक तंत्र क्रिया कर रखी है तो प्रेत आपके शरीर में बैठ के ही हुंकारे लगाता है, लेकिन वो 12 से रात के 12 से 3 बजे और दोपहर को 11 से 4 बजे के बीच में वो हुंकारे लगाता है। तो उस समय आपको ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ महसूस हो सकती है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जब आपको कोई प्रेत आवाज़ लगाता है तो आपको भ्रम की स्थिति हो जाती है। आपको ऐसा लग रहा है कोई आपको खड़े होकर आवाज़ें लगा रहा है, कोई आपका दोस्त है, कोई फलाना इंसान है, कोई पड़ोसी है जो आपको याद कर रहा है, कोई आपका रिश्तेदार है जो आपको आवाज़ दे रहा है। आपको ऐसे मन में भ्रम जैसी स्थिति हो जाएगी कि सामने वाला ये कर रहा है, बाजू वाला ये कर रहा है। आप जाकर देखोगे तो वैसा कुछ नहीं होता। तो ये देवी देवताओं के सिस्टम में नहीं आता है। जो देवी देवताओं की लाइन होती है वो अलग होती है। वो अगर आपको आवाज़ देंगे तो कैसे आवाज़ देंगे, कैसे आपको समझ में आएगा, उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता रही हूँ। देवी देवता जो आपको बात करना शुरू करते हैं वो डायरेक्टली एकदम से बात करना नहीं शुरू करते, जैसे हम लोग बात करते हैं ना एक दूसरे से, वैसे नहीं बात करते हैं। शुरू में ना उनकी ना थोड़ी सी हिचकियाँ जैसी आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी। मैं आपको बता देती हूँ कैसे। मान लो आप सो रहे हो, आपकी आंखें खुली हुई हैं थोड़ी सी, आप देख रहे हो, आपको नींद में पता चल रहा है आपके आसपास क्या हो रहा है, और आप लेटे हुए हो बट कहीं पे खोए हुए हो और आपको ना आवाज़ आती है। जैसे मैं बता देती हूँ, ऐसे आवाज़ आती है और आपकी आंख तुरंत खुल जाती है और आपको याद रहता है धुंधला धुंधला सा कि कुछ आवाज़ मैंने सुनी है। फिर आपको थोड़ा सा ऐसे होता है कि किसकी आवाज़ थी। वो आवाज़ आपके अंदर से आती है, आपके अंदर जो शक्ति बैठी हुई है वो आवाज़ करती है। ठीक है, डरना नहीं है। शुरू में आपको डर ज़रूर लगेगा, आपको लगेगा कोई नेगेटिव एनर्जी हमें आवाज़ दे रही है, बट डरना बिल्कुल भी नहीं है। डर गए तो फिर बाद में क्या होता है कि शक्ति थोड़ा सा पीछे हट जाती है बात करने के लिए, क्योंकि वो देख रही होती है, पहले टेस्ट करती है कि मेरा बच्चा मुझसे डरे नहीं। ठीक है, तो डरना बिल्कुल नहीं है। फिर बाद में धीरे धीरे, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आप हनुमान जी के भगत हो, बहुत अच्छे भगत हो, बहुत उनको याद करते हो, पूजा करते हो, रोते हो, बहुत ज़्यादा उनकी यादें रहती हैं तुम्हारे मन में। तो तुम ना जब सोते रहोगे ना तो तुम्हें अपनी ही सांसों की आवाज़ भी सुनाई देगी, जैसे जोर जोर से आएगी, जैसे कोई और अंदर बैठ के भी सांसें ले रहा है। जैसे ये तो सिर्फ मैं बता रही हूँ, अंदर से आपको ऐसा फील होगा। ठीक है, अंदर से आपको आपके जैसे कोई इंसान खराटे लेता है ना, वैसे भी आवाज़ आएगी। हालांकि आप खराटे भले लो या मत लो, लेकिन आपको अंदर से ऐसा लगेगा कोई अंदर बैठ के खराटे ले रहा है। तो ये आपको धुंधला धुंधला याद रहेगा। आप हल्का सोए रहोगे, हल्का जागे रहोगे, और जैसी आप ये आवाज़ सुनोगे ना वैसे ही आप उठ जाओगे। ऐसा होता है। तो जब आप ये उड़ जाते हो ना तो आपको ऐसे मीठा मीठा याद रहता है और मीठा मीठा सुकून लगता है। ये होता है शक्तियों की आवाज़, क्योंकि शक्तियाँ जब बात करती हैं और शक्तियाँ अपना परिचय देती हैं तो हमें बहुत सुकून फील होता है, हमारी आत्मा को बहुत तृप्ति मिलती है और वो पूरा दिन हमारा अच्छा जाता है। तो जब भी आप सोओगे ना तो सबसे पहला आवाज़ आनी शुरू हो जाती है ऐसे ही, हंसने की भी आवाज़ आती है और आपके मुँह पर स्माइल रहेगी सोते समय, और आपको धुंधला धुंधला याद रहेगा। आप ऐसे करोगे ऐसे होता है। ठीक है, तो इसमें डरना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो प्रेत होते हैं वो मैं तुम्हें बता देती हूँ। क्योंकि जो प्रेत होते हैं जिनको लगता है ना भूत प्रेत हमारे साथ ऐसा कर रहे हैं, भूत प्रेत ऐसा नहीं करते हैं। भूत प्रेत सीधा तुम्हारे शरीर में अगर घुस सकते होंगे तो तुम्हारे प्राइवेट पार्ट, तुम्हारे कमर का हिस्सा सबसे ज़्यादा वो डैमेज करते हैं, आपको दर्द देते हैं, आपको पीड़ाएँ देते हैं, आपका सारा काम ख़राब कर देते हैं। आपको अगर उनकी आवाज़ें भी आएंगी तो 12 से 3 बजे की आवाज़ आएगी, छन छन की आवाज़ आएगी, कोई चल रहा है घर में, कोई टहल रहा है, कोई देख रहा है, आपको डर फील होगा। ये 12 से 3 बजे के बीच में होगा। और अगर देवी देवता हैं, शक्तियाँ हैं, आपके ईष्ट हैं, तो 3:30 बजे से लेकर के सुबह के 5 साढ़े 5 बजे तक आपको अच्छे सपने आएंगे, आपका मंत्र जाप चलते रहेगा, आपको शक्तियों की भी आवाज़। ऐसा नहीं है कि अगर माता रानी है तो पायल की आवाज़ नहीं आती है, पायल की आवाज़ भी आती है।
है, लेकिन समय अलग होता है। 3:30 3 से 5 बजे का समय होता है इनका। तो ये जब इतने बजे अगर तुम्हें ऐसा लगे कि कोई हमारा दरवाज़ा खटखटा रहा है, कोई हमारे घर के बाहर टहल रहा है, पायल की आवाज़ आ रही है 3 से 5 बजे के बीच में, तो वो आपकी शक्ति होती है, वो पहरा दे रही होती है आपके घर में। ठीक है, तो ये जो संकेत होते हैं आपकी शक्तियों के होते हैं, तो डरना बिल्कुल नहीं है। आपको आपके घर में भी पायलों की आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी। अब ये कह लो या आपके अंदर से आ रही है, या ये कह लो कि आपको सच में महसूस हो रहा है, चाहे दोनों चीज़ कह लो। तो 3 से 5 बजे के बीच में जो आवाज़ें आती हैं वो देवी देवताओं की शक्तियों की होती है, डरने वाली बात बिल्कुल नहीं है इस चीज़ में। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, शक्तियों की आवाज़ फिर आगे जब आप डरना बंद कर दे तो आगे का लेवल शक्तियाँ कैचअप करती हैं। फिर आपको आवाज़ें आएंगी, जैसे मान लो आप किसी शॉपिंग मॉल में खड़े हो या किसी बाहर सब्जियां ले रहे हो, क्योंकि मेरा जो अनुभव रहा है मैं वही बताऊंगी, सीधी सी बात है, कहीं पढ़ा नहीं है, कहीं सुना नहीं है, जो अनुभव है वही आपको डिस्कस कर रही हूँ। जैसे आप कोई चीज़ परचेज़ करने गए हो, सब्जी ले रहे हो, राशन ले रहे हो, है ना, किसी मॉल में कपड़े वगैरह ले रहे हो, कुछ ले रहे हो, तो आपको पीछे से ऐसा लगेगा कि किसी ने आवाज़ दी आपको, पीछे कोई खड़े होकर आपको बता रहा है कि ये नहीं, ये लेना है। मंदिर की शॉप पे खड़े हो तो आपको बता रहे हैं कि नहीं, ये नहीं, ये लेना है। तो वो शक्ति होती है, वो अगर आप जहाँ कन्फ्यूज़ हो जाओगे ना, वो पीछे से आके बोलेगी ये नहीं, ये लेना है। तो वो नेगेटिव एनर्जी नहीं होती है, आप डर जाते हो, यहाँ पे गलत कर देते हो, तो डरना बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ तक कि आपको ये बताती रहती है, कहीं पे अगर आप फंस गए हो, डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, कहीं ऐसी जगह फंस गए हो रात में जहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा है, बहुत आपको ऐसा लग रहा है कि सेफ़ है कि नहीं है जगह ये, तो वहाँ पे वो आके खड़ी हो जाती है आपके लिए, है ना। तो ये शक्ति होती है, ये नेगेटिव एनर्जी नहीं होती है। अब आगे का लेवल और सुन लीजिए, बहुत सारे लेवल्स होते हैं इसमें। फिर आगे का क्या होता है कि जैसे मान लो कि तुम कहीं से आए हो, तुमने कोई नेगेटिव एनर्जी लेकर आ गए हो, तुम सो गए, सोने के बाद तुमको सपना आया और सपने में आवाज़ आ रही कि तू जहाँ से आई है वहाँ से ये चीज़ें आ गई हैं, ऐसा ऐसा कर देना, ठीक हो जाएगा। तो आवाज़ आती है, दिखेगा कोई नहीं, खाली ये दिखेगा कि आपका पैर, या आप ऐसी जगह पे हो जहाँ पे आप जाकर आ रहे हो, आपको सिर्फ इतना सपना याद रहेगा। सपने भी याद होने आपको शुरू हो जाते हैं इस लेवल पे आने के बाद। तो आपको ना धीरे धीरे चीज़ें दिखाई देंगी प्रॉपरली, क्लियर विजन्स में, है ना। चाहे आप ध्यान लगाओ, चाहे ना लगाओ, मंत्र जाप करो, चाहे ना करो, कोई मतलब नहीं है। अगर शक्ति चल रही है, चाहे आप कुछ भी करो चाहे मत करो, उसको जो दिखाना रहेगा वो दिखाती है, फालतू चीज़ नहीं दिखाएगी। ठीक है, तो सोल्यूशन भी देके जाएगी, आपको याद रहेगा। सोने के बाद जब उठते हो आप, तो आपको चीज़ें याद बहुत अच्छे से रहती हैं। फिर उसके बाद आपको सपना आएगा कि जैसे मान लो आप देवी माँ के भक्त हो, माँ काली के, तो आप सोते सोते जीभ निकालने लग जाओगे। आप हनुमान जी के भक्त हो तो आप सोते सोते आप उनका जो मुंह होता है वैसे फुलाने लग जाओगे। ठीक है, आप राम जी के भक्त हो तो आप राम जी के, आपका चरित्र वैसा बन जाएगा। आप शिव जी के भक्त हो तो आपके अंदर शिव जी के जैसा वैराग्य आने लग जाएगा। आप जो उनके क्या नाम है, मैं नाम भूल गई, जो उनकी सवारी है उनका आप नाम लोगे सोते सोते। तो ये चीज़ें होती हैं, ठीक है, ये चीज़ें होती हैं। आप अपने सोते सोते ना अपनी शक्तियों का जयकारा भी लगाते हो, सोते सोते मैं बोल रही हूँ ना, ये नहीं बोल रही हूँ ध्यान में हो या तैयारी में हो शक्तियों की, नहीं, सोते सोते होता है। आपको आपके देवता की आवाज़ भी आने लगती है, वो आपको हंसाते भी हैं, वो आपको रुलाते भी हैं सपने में। ये मेरे को अच्छे से पता है। अगर आप बहुत ज़्यादा थके हुए हो या आप किसी की हीलिंग कर करके थक गए और आपकी शक्ति बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो जब आप सोते हो ना तो वो आपकी फिर हीलिंग करके चले जाते हैं। जब आप सुबह सोकर उठते हो ना तो आपको एकदम फ्रेश फील होता है। ठीक है, अब बस आपको ये होगा कि वो मुझे दिखे हैं, उन्होंने मुझे कुछ दिया है, या उन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा है, या उन्होंने मुझे कान में कुछ मंत्र बोलकर फूका है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं शक्तियों के साथ, लेकिन ये एक लेवल बढ़ने के बाद होता है। इसमें समय लगता है, तपस्या लगती है, कड़ी साधनाएं लगती हैं, त्याग लगता है। ऐसे ही नहीं मिलता है ये सब। मेरे पास इतने लोग आते हैं, बोलते हैं मैम हम कल्याण करना चाहते हैं, हमें बता दो आगे का रास्ता। रास्ता आपको गुरु बता सकता है, चलना तो आप ही को है उस रास्ते पे, क्योंकि गुरु का तो 1 मिनट का काम है आपकी कुंडली को जागृत करने का, आपके सारे चक्रों को खोलने का, है ना, सारी चीज़ें करने का। लेकिन फिर भी गुरु चाहता है कि मैं अगर नहीं रहूँ तो तू कैसे अपने आप को चलाएगा। तो इट्स लाइक अ मम्मी पापा, गुरु भी मम्मी पापा से कम नहीं होते कि अगर मैं नहीं रही तो बच्चा कैसे चलेगा। तो इसलिए गुरु जो भी आपको सिखाता है आप उसको अच्छे से लर्न करो, सीखो, क्योंकि आज के टाइम पे ना सिखाने वाले बहुत कम हैं। और मैं बेसिकली काउंसलिंग में सिखाती ही हूँ, क्योंकि हर जगह मैं अवेलेबल नहीं रह सकती, मैं भी एक इंसान ही हूँ, लेकिन जो शक्तियाँ हैं वो अवेलेबल रहेंगी, तो आप सीधा उनको पकड़ो। ठीक है,
तो ये चीज़ आपको सीखनी बहुत ज़रूरी है। डरना बिल्कुल नहीं है। छम-छम की आवाज़ आए, आपको आवाज़ आ रही है घर के अंदर, हाँ, भूत-प्रेत भी आवाज़ करते हैं, बर्तन पटकते हैं, उनकी भी गुर्राने की आवाज़ आती है, बट उनकी जो आवाज़ें आती है ना वो डरावनी होती है। लेकिन अगर आपको देवी-देवता की आवाज़ आ रही है तो आपको सुकून महसूस होगा। शुरू-शुरू में 1-2 दिन मैं भी डरी थी, मुझे भी डर लगा था, लेकिन बाद में हम क्या इसके अधीन हो गए। हमें पता चल गया कि ये इन्हीं की आवाज़ है। सोते-सोते भी आपको ऐसा लगेगा अभी जस्ट मेरी आँख लगी और कोई हँसने लग गया, मेरा कान में से कोई गया, कान के बाजू से कोई गया है, वो हँसते-हँसते गया है, कान के पास से कोई हवा पास हुई है, कोई मेरे बाजू में बैठा था, कोई चला गया। तो ये सब आपकी शक्तियाँ आपको ना बता रही होती हैं। ओके, टिल देन बाय, नमस्ते।